Good morning, students. We were doing the lessons that are magnetic effect of electric current, lesson 13. So already we have completed the few terms and some of the NCERT questions. Now today we will continue further with that topic. Now, student, quickly I'll revise the topic which we have studied, and further that I'll continue with the some more than another topic also. Now, student, what we have studied about the magnetic field and magnetic field lines, their properties, and all this. First of all, that is a magnetic field. Magnetic field ke baare mein, student, humne study kiya tha ki magnetic field kya hai. So magnetic field, students, kya hai? It is the space or the region around the magnet up to which its influence can be experienced. This I told you. For example, student, this is a magnet. Clear hai? Ab kya hai ki is magnet ka kahan tak effect jo hai, we can feel it. For example, I got a iron nail with me. If I am putting this iron nail here, and this iron nail is being attracted toward this magnet. अगर ये आयरन नेल जो है मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट होता है, इधर से भी अट्रैक्ट होता है, इधर से भी डायरेक्ट होता है और इधर से भी अट्रैक्ट होता है, स्टूडेंट आई कैन से जो इसके आसपास का एरिया है, मैग्नेट के आसपास का एरिया है या उसके आसपास का रीजन है या उसके आसपास का स्पेस है या उसके आसपास की विसिनिटी है. मैंने स्टूडेंट 4 वर्ड्स यूज किए, द स्पेस or the region or the area or the vicinity around the magnet up to which its influence can be experienced. Is magnet ka jahan tak hum prabhav, jahan tak uska effect ko mehsoos kar sakte hain ya jahan tak uska effect dikhai deta hai, us region ko, us space ko, us area ko, us vicinity ko, student hum kya kahenge, that is called the magnetic field. I think it is very much clear to you ki magnetic field kya hai. So our first term is clear ki magnetic field kya hai. Clear, students? Reason, kyunki maine ye socha ki because we are meeting after long time, so that's it is my duty, so I should just revise all those topic where we have left this lesson, so that you will be in the track, and simultaneously once the students and the teachers, the frequency is match, automatically student padhane ka acha bhi tabhi lagta hai aapko bhi aur mere ko bhi acha lagega, and only then only you will enjoy, because reason that if your and my frequency is tuned, reason where that I have left the topic, and today I have started from the same टॉपिक मैग्नेटिक फील्ड से ही मैं आपको स्टार्ट करा रहा हूं, ताकि आप जो स्मूथली यू कैन रिकलेक्ट यस कि सर ने यहां तक पढ़ाया था, इवन दो नो प्रॉब्लम आई विल टेक वन स्टेप बैक आल्सो, सो दैट यू शुड बी इन लाइन विद दैट एंड दैट इट शुड बी स्मूथली यू कैन स्टडी एंड फर्दर द टॉपिक विल बी वेरी मच क्लियर टू यू ऑल द टॉपिक्स. ठीक है स्टूडेंट्स, दिस इज माई मोटो एंड आई वॉन्ट दैट माई स्टूडेंट they should study well, and the concept should be clear to you also. Clear, student? First concept, magnetic field ka clear. Next comes magnetic field lines. Magnetic field lines kya hai students? Magnetic field lines maine aapko bataya tha student, bar magnet ke bare mein maine bataya tha ki bar magnet kya hai, this is a type of bar magnet. Aur student humne kya kiya tha ki maine jo aapko bataya tha किस प्रकार का मैंने एक पैटर्न ड्रा किया था, द स्पेस और द रीजन अराउंड द मैग्नेट अप टू विच इट्स इन्फ्लुएंस कैन बी एक्सपीरियंस, और स्टूडेंट इस प्रकार से मैंने जो है ना एक जो पैटर्न भी ड्रा किया था मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न ड्रा किया था, ये जो सारा मैग्नेटिक फील्ड. अब स्टूडेंट अभी देखिएगा कि ये कुछ लाइन्स है, दीज आर द लाइन्स, ठीक है, दीज आर द लाइन्स, ये जो लाइन्स मैंने दिखाई है पैटर्न जो है पैटर्न और द लाइंस
इन द मैग्नेटिक फील्ड ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड इमेजिनरी लाइन हो सकती है, क्योंकि कारण क्या है कि स्टूडेंट मेरे पास अगर मैग्नेट है, फॉर एग्जाम्पल आई गॉट द मैग्नेट और मैं इसका इफेक्ट जो है यहां से और इधर से सब जगह से महसूस कर रहा हूं, बट महसूस तो कर रहा हूं, बट अल्टीमेटली अगर मैं आपको कहूं कि हाउ यू विल शो मी एंड हाउ आई कैन शो यू द मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स सो दैट आई कैन से दैट दीज आर द इमेजिनरी लाइन्स, हैं जरूर बट इमेजिनरी लाइन्स है बिकॉज दे कैनॉट बी सीन बट दे कैन बी फेल्ट, उसका प्रभाव मालूम किया जा सकता है कि मैग्नेट के अंदर कुछ ऐसी स्ट्रेंथ है जो उस मैग्नेट को, जो उस आयरन के पीस को अट्रैक्ट तो कर रही है, परंतु कारण वो दिखाई नहीं दे रही इमेजिनरी लाइन, इसलिए मैंने वर्ड के दे दिया दीज आर द इमेजिनरी लाइंस। सेकंड टॉपिक है मेरा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, दे आर द इमेजिनरी लाइंस, दे ओरिजिनेट फ्रॉम द नॉर्थ पोल आउटसाइड द मैग्नेट एंड एंड्स टुवर्ड द साउथ पोल, नॉर्थ पोल से स्टार्ट होके साउथ पोल की तरफ आती है आउटसाइड द मैग्नेट और इनसाइड द मैग्नेट ऑफ अ बार मैग्नेट साउथ से लेके नॉर्थ पे आती हैं और दीज आर द इमेजिनरी लाइंस, दीज आर कॉल्ड द मैग्नेटिक फील्ड लाइन। उसके बाद स्टूडेंट थर्ड टॉपिक मैंने जो आपको बताया था, ठीक है, दैट इज ये सेकंड टॉपिक भी क्लियर हो गया आपको, एक एक टॉपिक मैं क्लियर कर रहा हूँ स्टूडेंट, मैग्नेटिक फील्ड क्लियर हो गया, सेकेंड मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स, नाउ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और थर्ड टॉपिक है That is the properties of magnetic field lines, okay? Which I am going to discuss with you. कि magnetic field lines की students क्या property है या उस क्या property? What are the properties of magnetic field lines? Number one, they originate from North Pole and ends toward the South Pole outside the magnet. दोबारा repeat कर रहा हूँ मैं. First property of the magnetic field lines. They originate from North Pole and ends toward the South Pole outside the magnet. Clear, students? Number two property, the direction of the magnetic field inside the magnet, it is from the south to north. Clear hai? Outside, north se south hai. And number two, inside the magnet from south to north. Second property. Number three property, their strength is maximum near the poles. तीसरी property. Fourth property क्या है? मैंने बता दिया कि their strength is maximum near the poles. Fourth property, they never intersect with each other or they do not intersect with each other. These all are the four properties. These all are the four properties of the magnetic field lines. Very, very important. Again, student, I am going to repeat this question because this question is being asked in your board exam, NTSC exam, ND exam, Science Olympiad, let it be national level, let it be international level also. And generally, this question is being asked definitely. Very, very important question. Why the two magnetic field lines do not intersect with each other, or what are the properties of magnetic field lines? क्या क्या properties मैंने आपको बताई है student? Number one, एक एक मैं repeat कर रहा हूँ. Number one, first property, magnetic field lines, the direction of the magnetic field lines outside the magnet, it is from north pole to south pole. Clear है student? First property. Number two property देखिए क्या है, first property हो गई. Second property, inside the magnet from the south to north. Second property भी होगी student. बाकी क्या बच गया, दो property और तीसरी क्या थी, strength is maximum near the poles. ये भी होगी. एक और property क्या बची है students, they do not intersect, magnetic field lines do not intersect with each other. So student, four properties of magnetic field lines. Now question arises, why two magnetic field lines do not intersect with each other, students? Reason, जो मैं बोल रहा हूं उसी बात को कह भी रहा हूं कि if the two magnetic field lines cut with each other, मान लेते हैं कि वो कट कर रही है, then there will be two tangents.
एंड देयर विल बी टू डायरेक्शंस विच इज नॉट पॉसिबल बिकॉज हमने कहा क्या है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस दे आर यूनिडायरेक्शनल हैज दे डू नॉट इंटरसेक्ट विद ईच अदर. वेरी वेरी सिंपल आंसर प्लीज स्टूडेंट. सो मैंने डेप्थ में आपको बता दिया इन द डेप्थ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या है, उसकी प्रॉपर्टीज क्या है, व्हाई टू मैग्नेटिक फील्ड लाइंस डू नॉट इंटरसेक्ट विद ईच अदर. क्लियर स्टूडेंट्स. नाउ नेक्स्ट टॉपिक, ये भी क्लियर हो गया स्टूडेंट्स. मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ड्यू टू द करंट कैरिंग थ्रू द स्टेट कंडक्टर. इसमें बहुत सारी चीजें स्टूडेंट मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे उसका मैग्नेटिक फील्ड होगा. कि एक स्टेट कैरिंग कंडक्टर, फॉर एग्जाम्पल एक कंडक्टर है, मैंने इलेक्ट्रिक सर्किट एक बनाया स्टूडेंट्स, ठीक है, एक सर्किट बना दिया. यहाँ पे मैंने एक जो है ना कॉपर की एक ऐसे वायर मैंने दिखा दिया है, स्टेट वायर है एक्स और वाई. फॉर एग्जाम्पल एक स्टेट कैरिंग कंडक्टर है, यहाँ पे मैं राइट हैंड थंब रूल को यूज करूंगा, मैक्सवेल कॉर्कस्क्रू रूल भी आपको बताऊंगा. ये सारा हमने ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर्स में, प्रीवियस क्लासेस में स्टडी किया है. बट इट इज माय ड्यूटी, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ड्यूटी, आई शुड टेल टू माय स्टूडेंट्स, माइट हैव फॉरगॉटन आल्सो विच यू हैव स्टडीड इन द प्रीवियस लेक्चर. हो सकता है कि अभी आप धीरे धीरे जैसे मैं आपको करा रहा हूं आप उसी चीज को रिकलेक्ट भी कर रहे होंगे और हो भी जाएगा. ऐसा नहीं है कि रिकलेक्ट, जैसे मैं आपको भी करा रहा हूं आप रिकलेक्ट कर रहे होंगे और हो भी रहा होगा. और डायरेक्ट और देखना क्या ऑटोमेटिकली यू विल बी ऑन द ट्रैक. आप कहेंगे कि यस सर ने यहीं से कराया था और इसको रिवाइज करा के अब समझ में आ रहा है, यस ये तो सर ने करा दिया था. एंड एज गुड एज अगर आपने रिकलेक्ट कर लिया हो, आपका रिविजन समझ लीजिए या जो भी है. बट जो स्टूडेंट नहीं थे इन माय प्रीवियस लेक्चर आल्सो, नाउ इफ दे आर प्रेजेंट सो उनके लिए तो नई चीज है, और जिन्होंने ऑलरेडी स्टडी कर लिया उनके रिवीजन भी हो सकता है. बट माय मोटो इज यू शुड बी ऑन द ट्रैक एंड स्मूथली दिस लेसन शुड बी एंड ऑल द कंसेप्ट शुड बी क्लियर टू यू वेरी नाइसली. यू शुड अंडरस्टैंड दिस कंसेप्ट, दिस लेसन, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट. So many things we will study in this, and I'll give you so many examples. आजकल बुल जो है, आजकल जैसे जापान है, चाइना है, वहाँ पे ना ऐसी ट्रेन चलती है जिसकी स्पीड 600 किलोमीटर भी है, 500, 500. आप कहेंगे कि सर इतनी स्पीड से गाड़ी चलेगी, वो तो पटरी पे नहीं चलेगी, वो तो पटरी से ऊपर होके चलेगी. वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा क्यों ऐसा होता है. So very very interesting topics. I'll explain to you or I'll give you the example. So everything should be clear to you. Concept will be clear to you. आपको clear हो जाएगा. तो बात करते हैं students. Topic next क्या था? State the magnetic field due to current through state conductor. अगर एक मेरे पास state conductor है, for example XY, ये मेरे पास एक state conductor है और ये मेरे पास rheostat है. Rheostat का मतलब है student कि variable resistance. ये आपके मैंने एग्जाम में क्वेश्चन दिया था स्टूडेंट्स. मैंने आपको कहा था कि जहां पे भी, जब भी मैं आपको लेक्चर लूंगा या पढ़ाऊंगा, जहां पे मेरे को लगेगा ये चीज को बताना है, आई विल अप्लाई द ब्रेक इमीडिएटली. मैंने देखा कि रियोस्टेट है और मैंने एकदम आपको क्या कहा है, इस टाइप का मैंने क्वेश्चन एग्जाम में डाला था आपका UT1 में कि रियोस्टेट क्या है, और दिया हुआ था रियोस्टेट कैन चेंज द रेजिस्टेंस, इंक्रीज भी कर सकता है, डिक्रीज भी कर सकता है. इसलिए इसको क्या बोलते हैं, रियोस्टैट इज अ वेरिएबल रेजिस्टेंस. और इसका एक एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूं, दो एग्जांपल देता हूं. फैन का रेगुलेटर, फैन का स्टूडेंट जो रेगुलेटर है उससे जो आप फैन को स्लो भी कर सकते हैं, फैन को स्पीड को इंक्रीज भी कर सकते हैं, वेरिएबल रेजिस्टेंस है. जैसे अगर आपको उसने क्लॉकवाइज आपने कर दिया, आपने रेजिस्टेंस को कम कर दिया, करंट को इंक्रीज कर दिया, फैन की स्पीड इंक्रीज हो गई. नंबर टू, वॉल्यूम कंट्रोल. आवाज का जो वॉल्यूम कंट्रोल होता है ना, नॉब होता है, अल्टीमेटली आप क्या करते हैं, जैसे उसको क्लॉकवाइज करते हैं आवाज तेज हो जाता है. आप क्या करते हैं, रेजिस्टेंस को कम कर देते हैं, करंट को बढ़ा देते हैं, करंट को बढ़ा देंगे तो वॉल्यूम अप हो जाएगा. इसलिए स्टूडेंट्स क्या था कि रियोस्टेट की बात आई, इट इज माई ड्यूटी, I should explain and I should
आई शुड गो इन टू द डेप्थ अबाउट द रियोस्टेट. रियोस्टेट है क्या और इसका क्या यूज है. आई थिंक यू विल रिमेंबर फॉर एवर एंड एवर कि रियोस्टेट क्या होता है. सर ने दो एग्जाम्पल भी दिए हैं, फैन के रेगुलेटर का भी दिया एग्जाम्पल, और मैंने आपको वॉल्यूम कंट्रोल का भी दिया है कि उससे इंक्रीज भी कर सकते हैं, डिक्रीज भी कर सकते हैं. जो एग्जाम में क्वेश्चन था स्टूडेंट्स उसमें दिया था ओनली इट कैन इंक्रीज, नो इट कैन डिक्रीज आल्सो. कम भी कर सकता है, ज्यादा भी कर सकता है, वेरिएबल कर सकता है, अप डाउन कर सकता है. वन वे नहीं ट्रैफिक है, बोथ द वे. क्लियर स्टूडेंट? आई थिंक दिस कंसेप्ट इज क्लियर. नेक्स्ट एमीटर है. एमीटर का मतलब है करंट को मेजर करने के लिए. नेक्स्ट स्टूडेंट सोर्स भी चाहिए, बैटरी भी चाहिए, फिर यहाँ पे की भी आ गई जो सर्किट को क्लोज या ओपन भी करती है. फिर यहाँ पे मैंने देखा कि पैटर्न स्टूडेंट ड्रा किया है. नाउ ऑलरेडी मैंने एक्सप्लेन किया था जब किसी स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर में से करंट कैरी करता है स्टूडेंट, द पैटर्न ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड इज, द पैटर्न ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड इज कॉन्सेंट्रिक सर्कल. मीन्स इस प्रकार से सर्कल जो है का पैटर्न है. यू विल फील और यू कैन जस्ट मीन्स इट कैन, यू कैन प्लॉट द ग्राफ और भी कर सकते हैं. आपके पास आयरन फिलिंग्स हैं, या मान लो एक आपके व्हाइट पेपर या कार्डबोर्ड है, आप जो है आयरन फिलिंग्स है उसको इसके ऊपर डालेंगे तो यहाँ पे आपको एक कॉन्सेंट्रिक सर्कल टाइप में, सर्कुलर शेप में एक शेप इस टाइप का पैटर्न मिल जाएगा, विच विल इंडिकेट व्हेन द करंट कैरिंग फ्रॉम द स्टेट कैरिंग कंडक्टर द पैटर्न ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड विल बी द, इट विल बी द कॉन्सेंट, इट विल बी द सर्कुलर फॉर्म. ठीक है स्टूडेंट, आई थिंक दिस कंसेप्ट इज ऑल्सो क्लियर टू यू. ठीक है स्टूडेंट, ये भी क्लियर हो गया. नेक्स्ट कम्स द राइट एंड थंब रूल. अब मैं राइट एंड थंब रूल को एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ जो इसमें भी यूज हुआ है, और उसके बाद में और टॉपिक भी इसके बाद नेक्स्ट भी आपको बताऊंगा और आगे क्या हमने करना है. पहले राइट एंड थंब रूल के बारे में बताता हूँ और मैक्सवेल कॉर्कस्क्रू रूल के बारे में बताता हूँ. स्टूडेंट राइट एंड थंब रूल हमने क्या किया था और मैंने आपको क्या बताया था. फॉर एग्जाम्पल यू आर हैविंग करंट कैरिंग कंडक्टर इन योर राइट हैंड, आपने ऐसे होल्ड किया हुआ है इस प्रकार से, मैं आपने होल्ड किया हुआ है. इमेजिन दैट यू आर कैरिंग द करंट कैरिंग कंडक्टर इन योर राइट हैंड इन सच ए वे. मैं स्टेटमेंट को रीड कर रहा हूँ और आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ स्टूडेंट. फॉर एग्जाम्पल यू आर कैरिंग द करंट कैरिंग कंडक्टर स्ट्रेट इन योर राइट हैंड सच दैट द थंब इज पॉइंटिंग अपवर्ड, सच दैट द थंब इज पॉइंटिंग अपवर्ड इन द डायरेक्शन ऑफ करंट. ये जो थंब है जो पॉइंटिंग कर रहा है कि ऊपर की तरफ है, डायरेक्ट करंट फ्लो कर रहा है, यहां नीचे से लेके ऊपर की तरफ करंट फ्लो कर रहा है. क्लियर है स्टूडेंट्स? और जो क्लंचिंग फिंगर है या इसको क्या बोलते हैं रैप्ड फिंगर है, दीज रैप्ड फिंगर और द क्लंचिंग फिंगर दे विल इंडिकेट द डायरेक्शन ऑफ, दे विल इंडिकेट द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड. दोबारा से मैं बोल रहा हूं स्टूडेंट्स, इफ यू आर कैरिंग द करंट स्टेट करंट कैरिंग कंडक्टर इन योर राइट हैंड, if you are holding such that current is passing through that conductor and current direction of the current will be indicating toward the direction of the thumb and the direction of the magnetic field can be represented by the your wrapped finger or the clenching finger. jo apne finger ko fold kiya hua hai, jo clench kiya hua hai ya wrap kiya hua hai, वो डायरेक्शन इंडिकेट कर रही है मैग्नेटिक फील्ड का, और थंब पॉइंटिंग कर रहा है टुवर्ड द डायरेक्शन ऑफ करंट. दिस इज कॉल्ड द राइट हैंड थंब रूल. क्लियर है स्टूडेंट? वेरी मच आई थिंक इट शुड बी क्लियर टू यू. ये सारी चीजें मैंने आपको पहले बताई थी, बट धीरे धीरे आप स्टूडेंट इसको रिकलेक्ट भी कर रहे होंगे कि यस, कि सर ने प्रीवियस लेक्चर में ये चीजें हमको बताई थी, और धीरे धीरे आपको रिकलेक्ट हो जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकता. रीजन बिकॉज वी आर मीटिंग आफ्टर अ गैप. ठीक है, बट ठीक है, उस चीज को दोबारा से मैं इसलिए मेरा सोचा मैंने आपको ताकि बता दूं, ताकि पता क्या है कि देखो वो चीज अगर मैं वहां डायरेक्ट आगे स्टार्ट कर देता टॉपिक,
तो आप भी सोचते पता नहीं क्या सर पढ़ा रहे हैं, टॉपिक कहाँ से, क्या टॉपिक है, क्योंकि थोड़ा सा बन नहीं पाता ना उसमें आपका और मेरा जो फ्रिक्वेंसी ट्यून हो नहीं पाता। तो इसलिए मैंने प्रीवियस वाले सारे टॉपिक्स हैं मैंने रिपीट भी कर दिए और उसको डिटेल में भी मैं चला गया, सो दैट यू शुड एंड माई सेल्फ वी शुड बी ट्यून ईच अदर। क्लियर स्टूडेंट? नेक्स्ट है राइट हैंड थंब रूल का कंसेप्ट मैंने क्लियर कर दिया आपको। नेक्स्ट कम टू दी मैक्सवेल कॉर्कस्क्रू रूल। अब इसी चीज को मैंने पहले राइट हैंड थंब रूल को मैंने स्ट्रेट कैरिंग कनेक्टर को अपने राइट हैंड में होल्ड किया था और इसमें क्या, अभी मैं इसको अगर मान लो स्क्रू की बात कर देता हूं, जैसे आपने देखा होगा स्क्रू ड्राइवर है स्टूडेंट, स्क्रू ड्राइवर जैसे देखा उसमें होता क्या है, स्क्रू ड्राइवर में आप क्या करते हैं स्क्रू लगा के उसको क्या करते हैं, श्योर सर, श्योर सर, यस स्टूडेंट्स, वी हैव स्टडीड द राइट हैंड थंब रूल, मैंने आपको करा दिया। अभी मैं आपको बता रहा हूं मैक्सवेल कॉर्कस्क्रू रूल। मैक्सवेल कॉर्कस्क्रू रूल क्या है? फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक स्क्रू ड्राइवर है, ऐसे स्क्रू ड्राइवर है, मान लिया कि मेरे पास बुक है, मालूम है सरफेस की बात कर दी मैंने बुक। अब मैं क्या कर रहा हूं, मैंने उसी को जो स्क्रू ड्राइवर है मैं करूंगा क्या यहाँ पे स्क्रू लगा के, आई विल जस्ट डू लाइक दिस, इज इट क्लियर? अब इसी बात को देखिए क्या है, मैंने डायग्राम बनाया स्टूडेंट, यहाँ पे क्या है कि जो है जो नीचे की तरफ है फॉर एग्जाम्पल पॉइंटिंग टुवर्ड्स द डाउनवर्ड, जो उसका टिप है स्क्रू का, इट विल इंडिकेट द डायरेक्शन ऑफ करंट, ठीक है स्टूडेंट्स, और जो उसके थ्रेड्स हैं जो रोटेट कर रहा है ना, जो स्क्रू रोटेट कर रहा है, दे विल गिव द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड। सिंपल है, कुछ कुछ ने राइट हैंड थंब रूल ऐसे स्टेट था और कॉर्कस्क्रू रूल क्या हो जाएगा उसको उल्टा कर देंगे, सो दैट कंसेप्ट विल बी क्लियर टू यू। नाम तो ऐसे हो गया कि पता नहीं क्या चीज है, मैक्सवेल कॉर्कस्क्रू रूल। आप भी सोचते होंगे कि सर बहुत बड़ी पता नहीं क्या चीज आ गई, बट अल्टीमेटली अब जो जैसे मैंने आपको एक्सप्लेन किया है, एज इट इज आई हैव एक्सप्लेन टू यू कि जो है राइट हैंड थंब रूल और मैक्सवेल कॉर्कस्क्रू रूल क्या चीज है, दोनों एक जैसी चीज तो है, बस उसी चीज को हमने उल्टा कर दिया। राइट हैंड थंब रूल में मैंने ऐसे किया हुआ था और कॉर्कस्क्रू रूल में हमने उस प्रकार से कर दिया, जो नीचे पॉइंट वर्ड जो है डाउनवर्ड है वो डायरेक्शन ऑफ करंट है, और जो उसकी थ्रेड से जैसे रोटेट हो रहा है क्लॉकवाइज, अल्टी क्लॉकवाइज ही होगा रोटेट, अल्टीमेटली दे विल गिव द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड। आई थिंक कंसेप्ट इज क्लियर टू यू, क्लियर स्टूडेंट? मैक्सवेल कॉर्कस्क्रू भी क्लियर है। क्विकली सबसे पहले मैंने आपको बताया मैग्नेटिक फील्ड के बारे में, फिर मैंने आपको बताया मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के बारे में, यहाँ पे मैंने ड्रा भी किया कि द पैटर्न ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड लाइंस और पैटर्न ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड इन द दैट द बार मैग्नेट। फिर प्रॉपर्टीज मैंने स्टूडेंट आपको एक्सप्लेन की, फिर मैंने मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू द करंट थ्रू अ स्टेट कनेक्टर मैंने बताया, डायग्राम के हिसाब से एक्सप्लेन किया, फिर मैंने राइट हैंड थंब रूल के बारे में बताया, फिर मैंने स्टूडेंट आपको बताया है मैक्सवेल कॉर्कस्क्रू रूल के बारे में, ठीक है? प्लीज एंड स्टूडेंट इट इज माय हम्बल रिक्वेस्ट टू यू कि आप नोट्स भी तो प्रिपेयर करिएगा एंड गो इनटू द डेप्थ ऑफ दिस लेसन, नोट्स भी प्रिपेयर करिएगा, एनसीईआरटी क्वेश्चंस भी मैं सेंड भी करूंगा आपको, जो एनसीईआरटी क्वेश्चन जो ऑलरेडी मैंने कुछ भेज दिए बट आज जो मैं आपको कराऊंगा दैट ऑल्सो सेंड यू इन द फॉर्म ऑफ पीडीएफ टू यू। और स्टूडेंट आप अपना हॉलीडेज होमवर्क है वो भी आप सबमिट कर दीजिएगा स्टूडेंट्स, ठीक है? और आप अच्छी तरह से स्टडी करिएगा बस, ठीक है कि नहीं? कोई ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आई थिंक आप बहुत इंटरेस्ट आपको इसमें क्रिएट हो जाएगा, स्पेशली मैं अपने सब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ, आपको ऐसा लगेगा नहीं कि नहीं कि समझ में नहीं आ रहा, और कहीं से नहीं भी आएगा ऐसा कोई बात नहीं है कि सारी चीजें क्लियर हो जाए, बट नहीं आएगा तो मैं उसको दोबारा से भी आपको बताऊंगा, ठीक है स्टूडेंट? तो नेक्स्ट टॉपिक करते हैं स्टूडेंट। जी सर, जी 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 सर, जी यस स्टूडेंट्स, इसके बाद स्टूडेंट्स जो बात कर रहे हैं हम मैग्नेटिक फील्ड लाइंस दैट आर ड्यू टू द सर्कुलर दैट द करंट थ्रू अ सर्कुलर लूप, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो मैं बनाऊंगा डायग्राम, मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू सर्कुलर
अल्टीमेटली है क्या स्टूडेंट, देखिए क्या ये मेरे पास सर्कुलर इस पर कर दिया, लेकिन रिंग के फॉर्म में, रिंग की फॉर्म है, वहां पे स्टेट कंडक्टर था, यहाँ पे रिंग की फॉर्म है स्टूडेंट, फर्क कुछ नहीं है। थोड़ा उसमें क्या आ जाएगा कि दो पैटर्न हो जाएंगे कॉन्सेंट्रिक सर्कल के, डबल पैटर्न हो जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। और अल्टीमेटली देखिए क्या है, यहाँ पे इसके दो एंड ले लेते हैं, एक ये हो गया एक इसको स्टूडेंट, और मैं अगर इसको डायग्राम को कंप्लीट करूं, नेगेटिव पॉजिटिव है, यहां मैं की ले लेता हूं स्टूडेंट्स, और अगर स्टूडेंट ये जो है सर्कुलर रिंग है, या इसको सर्कुलर लूप भी बोलते हैं, इसमें से करंट अगर कैरी करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन का क्या पैटर्न बनेगा, दिस इज द टॉपिक। यहाँ पे स्टूडेंट जो पैटर्न बनेगा वो इस प्रकार से बनेगा, एक यहाँ पे बन जाएगा स्टूडेंट्स, और एक आपका यहाँ पे बन जाएगा। अल्टीमेटली देयर विल बी टू पैटर्न्स स्टूडेंट, दो कोसेंट्रिक सर्कल होंगे, तो उसको हम कह सकते हैं देयर विल बी टू कोसेंट्रिक सर्कल। ठीक है स्टूडेंट्स, नाउ अगेन जो नेक्स्ट टॉपिक है मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू दी करंट इन द सोलेनॉइड। अब मैं आपको बता रहा हूं स्टूडेंट सोलेनॉइड के बारे में बता रहा हूं कि सोलेनॉइड होती क्या है, सोलेनॉइड के बारे में डिटेल में बात करूंगा। सोलेनॉइड क्या है, इट इज अ जो कॉइल ऑफ मैनी टर्न्स इंसुलेटेड, होता क्या स्टूडेंट इस प्रकार से, ठीक है। और इसके अंदर अगर हम चाहें तो स्टूडेंट एक मैं सॉफ्ट आयरन का एक रॉड को भी इंसर्ट कर सकता हूं, और क्योंकि जो सॉफ्ट आयरन है इट विल बिकम अ वेरी गुड मैग्नेट, मींस उसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी काफी अच्छी होती है, तो इस प्रकार से वो इजिली मैग्नेट भी बन जाएगा। अब अल्टीमेटली क्या, ये जो मेरा वायर का वन एंड है स्टूडेंट, इसको मैं क्या करूंगा, यहां से मैं बैटरी से कनेक्ट कर दूंगा, पॉजिटिव है नेगेटिव है, उसके बाद में स्टूडेंट यहाँ पे मेरे पास की है, ठीक है, ये बैटरी है, और यहाँ पे स्टूडेंट मैं इसको कंप्लीट कर देता हूँ। अब देखिए क्या है कि यहां से स्टूडेंट क्या है कि दिस डायरेक्शन, जैसे ही ये सर्कुलर टर्न्स हैं, कॉपर के वायर की सर्कुलर टर्न्स हैं, एक्चुअली डेफिनेशन क्या है, कॉइल्ड ऑफ मैनी टर्न इंसुलेटेड कॉपर वायर रैप्ड क्लोजली विद ईच अदर, ये बहुत सारी जो टर्न्स हैं कॉपर की, इसके ऊपर मैंने इस प्रकार से उसको लपेट दिया और यहां मैंने इसको कनेक्ट कर दिया बैटरी से, जैसे ही करंट पास होगा और इसके अंदर जो आयरन है सॉफ्ट आयरन है, ये क्या हो जाएगा, इट विल बिकम एज अ मैग्नेट, और इसी चीज को हम क्या बोलते हैं, और स्टूडेंट इसका जो पैटर्न होगा, द पैटर्न ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड द करंट कैरिंग ऑफ अ सोलेनॉइड, इट इज सेम एज गुड एज द मैग्नेटिक फील्ड ऑफ द बार मैग्नेट। जो बार मैग्नेट का मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे नॉर्थ है और साउथ है, इसका जो बार मैग्नेट का जो फील्ड बताया था स्टूडेंट वो इस प्रकार से पैटर्न था, सो वो भी पैटर्न है सेम रहेगा, जो सेम पैटर्न रहेगा, मीन्स जो सोलेनॉइड है इट विल बिहेव एज अ बार मैग्नेट। नाउ क्वेश्चन अराइजेस कि जो जो ये सोलेनॉइड है इसके कैसे हम जो स्ट्रेंथ को कैसे इंक्रीज करें, नंबर वन नंबर ऑफ टर्न्स है, ये नंबर ऑफ टर्न्स ज्यादा कर दें, करंट को बढ़ा दें, और जो ये मटेरियल है नेचर ऑफ द मेटल, अगर हम ये सॉफ्ट आयरन को यूज करें द स्ट्रेंथ ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड कैन बी इंक्रीज, नंबर वन करंट को इंक्रीज करके, नंबर ऑफ टर्न्स को इंक्रीज करके, और जो नेचर ऑफ द मेटेरियल means if I am using the soft iron, it will give you the, it will show you the good magnetic field or good property of the magnetism. Or student, isi concept ko hum kya karte hain, kya bolte hain, this is called the electromagnetism. Isi pattern ko kya bolenge, electromagnetism. Electro means electricity, magnetism means magnet, heat property.
जो करंट पास होने से मैग्नेट बन जाए या मैग्नेटिक प्रॉपर्टी शो करे उसको क्या करेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। ठीक है स्टूडेंट्स, और अभी क्या कि स्टूडेंट आपके जो पेज नंबर है मैंने आपको सेंड भी कर दिया था, नाउ वी आर ऑन द पेज नंबर 229। देखिए 229 पे फर्स्ट क्वेश्चन है, consider that the circular loop wire lying on the plane table and the current passing through the circular loop clockwise applying the right hand thumb rule. Student, iska answers kya hai ki the pattern will be of the concentric circles. Jo pattern hai wo concentric circle rahega. Theek hai? Aur ultimately ye answer bhi maine aapko already pehle likhwa diya tha. Second kya hai ki the magnetic field then the region the of the uniform uska jo kya hoga सेकेंड क्वेश्चन में क्या होगा, जो पैटर्न क्या बनेगा स्टूडेंट, किस प्रकार से बनेगा, जो स्ट्रेट लाइन है ये नॉर्थ है ये साउथ है, द पैटर्न विल बी ऑफ द यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का पैरेलल लाइंस का बन जाएगा। ठीक है सेकेंड का है, और थर्ड लाइन थर्ड का क्वेश्चन क्या आंसर क्या है, चूज द करेक्ट वन, मैग्नेटिक फील्ड इनसाइड द लॉन्ग स्ट्रेट कंडक्टर नंबर वन इज जीरो, डिक्रीज हुई एंड इंक्रीज, थर्ड क्या है इज सेम एट ऑल द पॉइंट, आंसर क्या उसका दैट इज अ डी, आंसर थर्ड वाले का क्या बन जाएगा डी है, इट इज सेम ऑन ऑल द पॉइंट, सेम इट इज सेम सेम एट ऑल पॉइंट, सो इन द नेक्स्ट क्लास स्टूडेंट विल स्टडी अबाउट द इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, उसको डिटेल में बात करेंगे। नाउ